वाइट है, नीचे जरा ऊपर पीला तरफ देख सकते हैं शानदार खुखड़ी है। मैं खुखड़ी पीछे जाए रहो देख सकला कैसन मैं खुखड़ी पीछे रहो जंगल में। और मैं बताए चाहूँ कि पानी और में है और पानी में भीग के मैं बरसाती पिन के जाए रहो खुखड़ी पीछे जंगल कर बीच में। और देख सकला कई माड़ल है पानी आए आए के गोटा जंगल में। और यह लेखन वीडियो पावे के लिए चैनल के सब्सक्राइब करवा, लंबा वीडियो देखे के लिए चैनल में आवा। तो धन्यवाद।